ଭାବର ରଜୁରେ ଟାଣି ହୋଇ ଗଡ଼ିଲାଣି ଭାବଗ୍ରାହୀଙ୍କର ନନ୍ଦିଘୋଷ ରଥ। ମହାପ୍ରଭୁ ବିପୁଳ ଭୁଜକୁ ବିସ୍ତାର କରି ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଅଭୟଦାନ କରି ବଡ଼ଦାଣ୍ଡରେ ସୁନ୍ଦର ରଥଯାତ୍ରା ଲୀଳାକୁ ପ୍ରଦର୍ଶନ କଲେଣି। ଧୀରେ ଧୀରେ ଶ୍ରୀଗୁଣ୍ଡିଚା ମଣ୍ଡପ ଆଡ଼କୁ, ତାଙ୍କର ଜନ୍ମବେଦୀ ବା ଜନକପୁରୀ ଆଡ଼କୁ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଏ ଗତି, ଆଉ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ରଥରେ ଦେଖି ଭକ୍ତ ମନରେ ନାନା ପ୍ରକାରର ସୁନ୍ଦର ଭାବନା। ଜଣେ କହୁଛି, ଇଏ କିଏ ସେ ମିତ କିଏ ସେ ଲୋ, ମୋ ମନ ରହିଲା ଲାଖି। ହେଲା, କାହିଁକି ତୋ ମନ ଲାଖି ରହିଲା? ଭାବିଲା ବୋଧେ ଭଲ ଉତ୍ତରଟିଏ ମିଳିବ, ମନଟା ଯେଉଁଠି ଲାଖି ରହିଛି କିଛି ଗୋଟେ ସର୍ଷା ଉତ୍ତର ମିଳିବ। କିନ୍ତୁ ଇଏ କ'ଣ କହିଲା ଯେ ମୋ ମନ ଏଇଥିପାଇଁ ଲାଖି ରହିଲା? ଇଏ ଭାଲୁଣୀ ପରାଏ କାଳିଆ ମୁହଁକୁ, ଚାଲୁଣୀ ପରାଏ ଆଖି। ଆଉ ଗୋଟେ ଭାଲୁଣୀ ଦେଖିଲେ କ'ଣ କାହା ମନ ଲାଖି ରହିବ? କିନ୍ତୁ ଓଡ଼ିଆ କବିର ଇଏ ଗାନକୁ, ଇଏ କଥାକୁ ମଧ୍ୟ ଆମେ ପ୍ରଶସ୍ତି ହିସାବରେ ଗ୍ରହଣ କରିପାରିବା। ସାମାଜିକ ଦୂରତ୍ୱ ରକ୍ଷା କଥା ଆମେ ଚର୍ଚ୍ଚା କରୁଛେ, ସ୍ୱଚ୍ଛ ଭାରତ କଥା ଆମେ ଚର୍ଚ୍ଚା କରୁଛେ, ସାମାଜିକ ଜୀବନଯାତ୍ରା କଥା ଆମେ ଚର୍ଚ୍ଚା କରୁଛେ। ସ୍କନ୍ଦ ପୁରାଣ ତ ଘୋଷଣା କରିଦେଲେ ଯେ ଇଏ କିଏ ସେ ନା, ଇଏ ସାକ୍ଷାତରେ ଦେହଧାରୀ, ଇଏ ଦେହ ଧାରଣ କରି ଏଠି ଲୀଳା କରୁଛନ୍ତି। ଶ୍ରୀ ସୋ ମାନୁଷ ଲୀଳୟା, ଯେଭଳି ଭାବରେ ମନୁଷ୍ୟ ତାର ଦୈନନ୍ଦିନ ଜୀବନରେ ଅଦ୍ଭୁତ ଅପୂର୍ବ କର୍ମମାନ କରୁଛି, ତେଣୁ ଆଙ୍କ ସାମାଜିକ ଜୀବନଟି ବି ସେଇଆ। କିନ୍ତୁ ଆକୁ ଦେଖି କବି କହୁଛି, ବଡ଼ ଲୋକ ଘର ପୁଅ ବୋଲି ସିନା କେହି ନ କହନ୍ତି କିଛି, ଆହେ ଭଉଣୀକୁ ଘେନି ଦାଣ୍ଡେ ବୁଲିବାର କାହା ଘରେ ଦେଖା ଅଛି। ତମେ ବଡ଼ ଫାଜିଲି ଲୋକ ହେ, ଏମିତି କ'ଣ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ କରୁଛ? ଭଉଣୀକୁ ସାଙ୍ଗରେ ଘେନି ଦାଣ୍ଡରେ ବୁଲିବାଟା ସାମାଜିକ ପରମ୍ପରାରେ ଶୋଭାୟମାନ ନୁହେଁ। କଥାଟା କେତେ ଠିକ୍, କେତେ ବିଚାର୍ଯ୍ୟ। ଆସନ୍ତୁ, ସୁଖଦେବ ମହାନ୍ତିଜୀ ବଡ଼ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଆକୁ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖରେ ଉପସ୍ଥାପନ କରିବେ, ତାଙ୍କ ମନର ଅପୂର୍ବ ଭାବନା ସବୁ। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ସମଗ୍ର ବିଶ୍ୱବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡ ଭିତରେ ଜୀବ ବ୍ରହ୍ମ ଏବଂ ମାୟା, ଏ ସମଗ୍ର ଜଗତ, ଏ ସମଗ୍ର ଜଗତ ଆଚ୍ଛନ୍ନିତ ହୋଇଛି ମାୟାରେ, ଏବଂ ଜୀବ ସେ ମାୟାକୁ ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ କରୁଛି। ମାୟାର ପଟଳକୁ, ମାୟାର ଆବରଣକୁ ଭେଦ ନ କଲେ ଜୀବ କେବେ ହେଲେ ବ୍ରହ୍ମ ସାକ୍ଷାତକାର କରିପାରିବ ନାହିଁ। ତେଣୁ ଏଇ ଯେଉଁ ତିନୋଟି ରଙ୍ଗ ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଏ ଯେଉଁ ତ୍ରିମୂର୍ତ୍ତି, ବିଶେଷ କରି ତ୍ରିରଥ, ରଥତ୍ରୟ, ଏଇ ତିନୋଟି କଥାର ପ୍ରତିନିଧିତ୍ୱ କରୁଛନ୍ତି। ଗୋଟିଏ ହେଉଛି ଜୀବ ବଳଭଦ୍ରଙ୍କର ରଥ, ଗୋଟିଏ ହେଉଛି ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ରଥ, ନନ୍ଦିଘୋଷ ରଥ। ଦେଖନ୍ତୁ, ପଦ୍ମପାବନ ସ୍ୱାମୀ ଦର୍ଶନ ଦେଉଛନ୍ତି ଏବଂ ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କର ମନପ୍ରାଣକୁ ପୁଲକିତ, ଆଲୋଡ଼ିତ ଏବଂ ଆବେଗ ସ୍ପନ୍ଦିତ କରି ତୋଳୁଛନ୍ତି। ନନ୍ଦିଘୋଷ ରଥ ଉପରେ ଆରୋହଣ କରି ମହାପ୍ରଭୁ ତାଙ୍କର ଅପୂର୍ବ ଯେଉଁ ନୟନର ଜ୍ୟୋତି ରେଖା, ସମସ୍ତଙ୍କ ଉପରେ ତାଙ୍କର କୃପା ବାରି ବର୍ଷଣ କରୁଅଛନ୍ତି। ଏବଂ ଇଏ ଗୋଟିଏ ତତ୍ତ୍ୱ, ଇଏ ହେଉଛି ବ୍ରହ୍ମ। ଗୋଟେ ପଟେ ବ୍ରହ୍ମ, ଗୋଟେ ପଟେ ମାୟା, ଗୋଟେ ପଟେ ଜୀବ। ଜୀବ ଆଗରେ ରହିଯାଇଛନ୍ତି ମାୟା, ଯେମିତି ଲକ୍ଷ୍ମଣ, ଲକ୍ଷ୍ମଣଙ୍କ ଆଗରେ ସୀତା। ସୀତା ଯଦି ବାଟ ନ ଛାଡ଼ିବେ, ଲକ୍ଷ୍ମଣ ରାମଙ୍କୁ ଦେଖିପାରିବେ ନାହିଁ। ଯେଉଁ କଥା କହୁଥିଲେ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ପାର୍ଥସାରଥୀ ମହୋଦୟ, ଉଭୟ ବିଚ୍ ଶ୍ରୀ ସୋହତି କୈସା ନା ବ୍ରହ୍ମ ଜୀବ ବିଚ୍ ମାୟା ଦେଇସା, ଏ ସମଗ୍ର ଜୀବ ଜଗତକୁ ଏଇ କଥା, ଏଇ ବାର୍ତ୍ତା ଆସୁଛି ଯେ ହେ ଜୀବ, ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମାୟା ତୁମକୁ ପ୍ରତିବନ୍ଧକ ହେଇକି ଅଛି, ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମାୟା ତୁମ ପଥରୋଧ କରିଛି, ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତୁମେ ବ୍ରହ୍ମ ସାକ୍ଷାତକାର କରିପାରିବ ନାହିଁ। ତେଣୁ ଶାରଦ ସେ ସମହେ ସବିଧି ଆଗମ ନିଗମ ପୁରା ନେତି ନେତି କହି ଯା ସୁଗୁଣ କର ହିଁ ନିରନ୍ତର ଗାନ। କିଏ ଗାନ ନ କରୁଛି ମହାପ୍ରଭୁ ତୁମ କଥା? ସରସ୍ୱତୀ, ଶେଷନାଗ, ସ୍ୱୟଂ ଶ୍ରୀ ଗଣେଶ, ସ୍ୱୟଂ ବ୍ରହ୍ମା, ସ୍ୱୟଂ ଶଙ୍କର, ଇଏ ସ୍ୱୟଂ ଶେଷନାଗ ସମସ୍ତେ ଗାନ କରୁଛନ୍ତି, ସ୍ୱୟଂ ବୃହସ୍ପତି। କିନ୍ତୁ ସମସ୍ତେ କହୁଛନ୍ତି ନେତି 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 ନ ଇତି ନ ଇତି ନ ଇତି ନ ଇତି। ଧନ୍ୟ ଏ ନୀଳାଦ୍ରି ମଣ୍ଡଳ, ଧନ୍ୟ ଏ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ର ଏବଂ ଏ ନୀଳାଚଳ ଧାମରେ ଆଜି ଅପୂର୍ବ ଯେଉଁ ସୁନ୍ଦର ଲୀଳାକୁ ଆପଣ ବ୍ୟକ୍ତ କରୁଛନ୍ତି ମହାପ୍ରଭୁ, ଆପଣ ନନ୍ଦିଘୋଷ ରଥରେ ଯାଉଛନ୍ତି। ଏ ରଥର ଯେଉଁ ଅପୂର୍ବ ବର୍ଣ୍ଣନା, ଏ ରଥ କେମିତି ଯାଉଛି, ଏବଂ ଏଇ କଥାକୁ ଯେତେବେଳେ ଲେଖୁଛନ୍ତି କବି ବ୍ରଜନାଥ ବଡ଼ଜେନା, ମର୍ଦ୍ଦଳ ଘଣ୍ଟ ମୃଦଙ୍ଗ ଉପାଙ୍ଗ
और बेन बिरा बिना बीर काहर भेरी तैलंग वादन सुंदर गायन मोहन राग हे मानन हारी मानस हारी धू धू नागरा नैवत सारा धो धो मेघा घन घन मार ढोल ढकारा टमक टकोरा घंटा घंट जय शंख पुकार। अपूर्व भाव रे वाद्य नादर ताले ताले घोष घंटुआ मानकर घंट नादर ताले ताले गड़ी चली जातिर नंदी घोष रथ गड़ी चली जीवन पथरे जमती ये रथ गड़ी चली जातिर जीवन पथरे रथ गड़ी चली जुग जुग धरी काल काल धरी ये तीन रथ ये अतीतर ये छटी रथ होते एपटे तीन रथ सेपटे तीन रथ मझीरे बहुला पूरी सहर से बहुला तीनोटी नदी गोटे मालिनी नदी गोटे मिट्टियाणीमा मूषा नई आ गोटे मंगला नई मंगला हाट पटे मंगला नई आ गोटे रहीगला अठनला पाखे मूषा नई मिट्टियाणी नई एवं पूरीर मझीरे बड़दाण्ड मझीरे प्रवाहित होता मालिनी नदी से जो मालिनी नदी ताकू कपिलेश्वर देव महाराज जिते पोताइले फलर एपटे तीन रथ सेपटे तीन रथ छथर प्रतबंधक दूर होगा आपण देखु आहा अपूर्व शोभा विस्तार करुंट नंदीघोष रथ एवं ये नंदीघोष रथ से किए बसी प्रकृत आपण देखु ये हूँ समग्र विश्वर विमोहन पुरुष जहाँ पाखे ये मोहिनी मंत्र अच्छी समग्र विश्व को ये विमोहित कर अति सुंदर नागर बर नागरी नारी धैर्य हर श्री नंदी घोष रथ रथी रथांग धर गो ये नंदी घोष रथर रथी पुरुष बसी जहाँ दर्शन मात्रे समस्त पापताप संताप पलायन करूँ नंदी घोष रथर अपूर्व साजेणी नंदी घोष रथ से संयोजित होता अपूर्व अश्व मान से शोभा विस्तार करूँ ये समग्र ये रथयात्रा गोटे बार्ता दूसरी जगत को जे आम समस्ते सम्मिलित भाव में जदि रहा आम महाप्रभु सेवार किसी अंशग्रहण करता ही आमर शक्ति ये संगति हूँ आम शक्ति तेणु आम समस्ते जदि एकत्व भावापन्न हवा जहाँ भितर भिन्नता अच्छी रंग भिन्नता अच्छी जातिर भिन्नता अच्छी सेवार भिन्नता अच्छी चलनी भिन्नता अच्छी विभिन्न प्रदेश को नहीं भिन्नता अच्छी जिते भिन्नता थिले समस्त भिन्नता भितर अभिन्न सुंदर मूर्ति जगन्नाथ हूँ अभिन्न तत्व एवं से ही अभिन्न तत्व को आपण मान प्रत्यक्ष करूँ तेणु यूनिटी इन डायवर्सिटी बहुत्व जो एकत्व से एकत्वर वार्ता को प्रचार करूँ महाप्रभु जगन्नाथ आज देखु देखु ये सुंदर मैत्री बड़दाण्डे गड़ी जाऊँ जातिर अपूर्व रथ एवं से रथर रथी हूँ स्वयं महाप्रभु जगन्नाथ एवं जी समग्र विश्व को यही संगतिर वार्ता कहते समग्र विश्व को एकत्वर वार्ता दौंती समग्र विश्व को मैत्री चेतनार वार्ता दौंती मु समग्र जगत को मैत्री दृष्टि दर्शन करे समग्र विश्व मते मित्र दृष्टि दर्शन करूँ महाप्रभु जगन्नाथ अमृत दृष्टि ये जगत को चाहती अमृत बारी वितरण करुंतर से अमृत दृष्टि जदि पड़ जाए ये जाति उपरे जदि ये रथ गड़ब ताहले ये जो कोरोना फोरोना चर्चा होते बाधा विघ्न विपत्ति सबू गड़ीज सबू गड़ीज सबू गड़ीज सबूर रथ गड़ीज रथ चढ़ीज एवं सबू दुख विपत्ति आपे आपे पलायन कर जो उपनिषद कहले कहले तस्मिन दृष्टे परावरे भिद्यते हृदय ग्रंथि सिद्यन्ते सर्वसंशया खीयते चाष्य कर्माणी तस्मिन दृष्टे परावरे तस्मिन दृष्टे महाप्रभु खाली आपण टिके दृष्टि पकई दियंतु ये जाति उपरे ये व्यक्ति उपरे ये समाज उपरे ये राष्ट्र उपरे ये प्रदेश उपरे ये जिला उपरे समग्र विश्व उपरे मानव जाति उपरे प्राणी जगत उपरे ये पृथ्वी उपरे अंतरिक्ष उपरे वृक्षलता उपरे नदी रे नदी उपरे समुद्र उपरे सबु उपरे आकाश उपरे आपण कृपा भूमा पर्यंत व्यापीची महाप्रभुंकर करुणा अंतरिक्ष रे विंची हे जाईची पतित पावनंकर अपूर्व जस केडे सुंदर शब्द रे कहुतिले नेति नेति कही वेद पुकारा तेणु वर्णन करिपारिनाहांति वेद अनेक तत्व ए मैत्री बड़ दाण्ड रे प्रगतिर रथ सुंदर भाव रे घर घर नाद करी
प्रकटित होती रथजात्रा हम रथजात्रा न हम गोटाए द्वंद भितर गोटाए जाति जगन्नाथ प्राण सी बड़ आउटपाउट होता महाप्रभु तार आउटपाउट भाव उत्तर दे सुंदर ये अपूर्व रथजात्रा अनुष्ठित से रथजात्रार यो बरणी महाप्रभुंर रथर जो चलन से रथ चलन हृदय बलदाण्ड में संचरित होता जो भाव से भाव को शब्द गृंथि आपण मान पाखे परेषण करेंगे पूज्य रामचरण दास जी महाराज। यं ब्रह्मा वरुणेन्द्र रुद्र मरुतः स्तुन्यन्ति दिव्यैस्तवै वेदै संगपदक्रमोपनिषदै रगायन्ति जं सामगा ध्यानावस्थित तद्गतेन मनसा पश्यन्ति जं जोगिनो यस्यां तन्न विदुसुरासुरगणा देवाय तस्मै नमः। रथ चक गड़ीला बड़ दंडरे आज जो रथ को देखापी सकल जन व्याकुित होकरी परदा पाखे बसी समस्ते चाहते केतबेले से नंदीघोष रथ गड़ब केत रथे से बामन को आम दृष्टिगोचर भितर को आणबू आपण मैंने जानते बार मस बारोटी अधिपति देवता था आषाढ़स अधिपति देवता होती श्री बामन तेणु आज रथे तो बामनम दृष्टा रथरे बामन मूर्ति के दर्शन करी जीव जगत निश्चित भाव रे उधार एवं निश्चय को कृतार्थ मन करुच्ची बड़ दांड रे रथ गड़ुची बड़ दांड रे आज जो दांड घर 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 नाद चतुर्दश प्रकंपित होग को माड़ी चली ये माड़ी चलवा आग को चलवा हूँ तार धर्म चरी वेती चरी वेती चरी वेती वेद सर्वदा कही आसी अरे आग को चलो आग को चलो से कथार कहा जाए नंदीघोष रथर पछ घुंचा ना रुक्मिणी रथ जो भाई पछ को घुंचे ना से नंदीघोष रथ मध्य पछ घुंचा दिए ना आग को चलो आग को चलो आग को चलो ये जो अनंत कोटि ब्रह्मांडर जी हूँ अधिनायक सृष्टि सकल प्राणी जगतर जी हूँ पदक्षेपर परम नियंत्रक सी आज बड़दाण्डे जाऊँ जहाँ दर्शन रे सकल प्राणी आत्म विभोर होती आप मन पड़े श्रीमद भागवतर से ही कथा जो कथा मुझे आगुरी मोर बड़ भाई के कहती जितेबले समग्र समस्त प्रकार हारीगला श्री दुर्योधन हारीगला एवं पचारा भाई कौन पे हारी जा पद स्पर्शे जार फुटे पद्म फूल जार पाद स्पर्श रे पद्म फूल फुटे ए भली जहाँ पाखरे इच्छा मृत्यु पाइला वाला श्री भीष्म एवं हाथ में अस्त्र थिवा पर्यंत नमरिबार शक्ति सी होती द्रोण एभली वीर थाउ थाउ कौन पे मुझे युद्ध हारीगली मारे मारे बोली कही कही दस दिन युद्ध कर शेष निजे मरीगले द्रोण भीष्म मारे मारे बोली कही पांच दिन पर्यंत युद्ध कर मरीगले श्री द्रोणाचार्य आज षोड़श दिन युद्ध रे युद्धभूमि पचारुंट आज तृतीय सेनापति भाव रे विराजमान करण आज परम बंधु हिसाब से पचारुंट कर्ण को श्री दुर्योधन भाई मत सत्य कह ए युद्ध कौन पे मु हारी जाऊँ आ युद्ध में मुझे जितबी कि हार भी आज मत सत्य कह से बेले बुझे दौंस कर्ण कहले भाई ये युद्ध तोर निश्चित जयुक्त हाँ ये रथरे जो भाई भाव में अर्जुन रथरे सारथी अच्छी से भाई गोटे सारथी जदि तू मत दिंतु से भाई गोटे सारथी जदि मो रथ खजी दिंतु ताल गोटाए महाभारत नुह गोटे महाभारत विजय चिंतक मुत मुंड खजी दिंतीपर से सारथी आज से नंदीघोष रथरे सारथी बसी मतली धीरे धीरे महाप्रभु रथ को आग को आगे नहीं जाऊँ जिते बड़े इंद्र श्री दुर्योधन हारा परिशेष
द्रोणनंदन अश्वस्थमा पहुँचला कहे मत कि समय पर सेनापति कर एवं बुड़ी जाऊथवा कुटाक्ष को जो भरोसा करे से श्री दुर्योधन श्री द्रोणाचार्य नंदन को सेनापति पद से वरण कला कहला निश्चित भाव पांडवा करी मेदिनी कितु कौन कला से पांचटा शोवा पा मान पांडव निहत करदेला निधन करदेला एवं परिशेष गोटे बोली छुआ पेट भितर उत्तरार ताकु मारिदेले वंश बुड़ी जीव भाभी ब्रह्मास्त्र को श्री उत्तरार गर्भ को निक्षेप कला श्री अश्वस्थामा एवं से बेले उत्तरा देखिला आउ कौन से प्रकार रक्षा ना कारण एक संपूर्ण भाव दृश्यमान हो ना विधि व्यवस्था सर मो पेट भितर पशिचे एवं सी मत कष्ट जंत्रणा दौर महाप्रभु मोर जहाँ हो जाऊ कि मो पेट भितर छुआ जमी निर्विघ्न रहू तार जमी कि न हो गोटे श्लोक मन पड़े श्रीमद भागवत टाणुआ श्लोक जो श्लोक उतरा हाथ जोड़ी कांदी कांदी कर प्रभु पाही पाही महाजोगिन पाही पाही महाजोगिन देव देव जगतपते हे जगतपते हे जगन्नाथ आपण ही मोर रक्षक मत रक्षा करेंगे नान्यम तद अभयम पश्ये आउ कहीं मत अभय दान करें ना धान्यं तद अभयम पश्ये मृत्यु यात्रा परस्परम तेणु हे प्रभु आपण ही मोर रक्षक तेणु हे जगन्नाथ आसी विश्ववासी रक्षक होते आपण आपण को भी आउ कहीं रक्षाकर्ता ना जगत में तेणु हे जगन्नाथ पाही पाही महाजोगिन देव देव जगतपते ये करुणार भयरु समस्त को सुरक्षा दिंतु करुणा महामारी के आपण हटे दिंतु आपण ही एकमात्र रक्षक आपण ही एकमात्र भरोसा आपण ही समर्थ कर्तुंग कर्तुंग अन्यथा कर्तुंग समर्थ तेणु महाप्रभु आपण को श्रीचरण तले कोटि कोटि प्रणाम पणिवा कोटि कोटि प्रणाम सतरे महाप्रभु जत बेले भाव को ग्रहण करंती भक्ति जत बेले महाप्रभु को पाखरे करुण रस सिक्त हो जाए सेते बेले महाप्रभु करुणा करिवा पई बाध्य हो जानती से अकारण करुणा करिवारे भारी समर्थ किछि आवश्यक कारण रो आवश्यकता नाही केवल भक्त तांको पाखरे निज दुख को जणैवा पई निज भितरे गभीर आत्मविश्वास श्रद्धा जात करै परिले हला श्रद्धा उ विश्वास जोड़िए ओलट सुकर उपरे ए रथरे शोभायमान अछंती आपण माने एक कथा को मध्य देखि चंती दुख को जणैवा पई तले सिद्धुराचार्य निज भितरे सामाजिक दूरत्व रक्षा कथा आम चर्चा करूचे स्वच्छ भारत कथा आम चर्चा करूचे सामाजिक जीवन यात्रा कथा आम चर्चा करूचे स्कंद पुराण तो घोषणा करदे जे ये किए से ना ये साक्षात रे देहधारी ये देह धारण करी एठि लीला करूचंती श्री सो मानुष लीलया जे भली भाव रे मनुष्य तार दैनंदिन जीवन रे अद्भुत अपूर्व कर्म मान करूची तेणु आंको सामाजिक जीवन टी भी सेया किंतु आपको देखि कवि कहूँ बड़ लोक घर पुओ बोली सीना कही न कहती किसी आए भौणी को घेनी दांडे बुलवार कहा घरे देखा अच्छी तुम्हें बड़ फाजिली लोक है इमित कौन कार्यक्रम करुच भौणी को सांगरे घेनी दांडे बुलवाटा सामाजिक परंपरार शोभायमान नुहे कथाटा के ठीक केचार्य
आसंतु सुखदेव महांती जी बड़ सुंदर भाव आपण मानक पाखरे उपस्थापन करिवे तांको मनर अपूर्व भावना सब। जय जगन्नाथ। समग्र विश्व ब्रह्मांड भितरे जीव ब्रह्म एवं माया ये समग्र जगत आच्छन्नित होइछि माया रे एवं जीव से माया को प्रत्यक्ष करुछि। मायार पटल को मायार आवरण को भेद न कले जीव केबे हेले ब्रह्म साक्षात्कार करि पारिबो नाही। तेणु ये जो तीनोटी रंग आपण देखुछन्ति ये जो त्रिमूर्ति विशेषकर त्रिरथ रथत्रय ये तीनोटी कथार प्रतिनिधित्व करुछन्ति। गोटे होउछि जीव बलभद्रंकर रथ, गोटे होउछि जगन्नाथंकर रथ नंदीघोष रथ। देखन्तु पद्मपावन स्वामी दर्शन दउछन्ति एवं आम समस्तंकर मन प्राण को पुलकित आलोडित एवं आवेग स्पंदित करि तोलुछन्ति। नंदीघोष रथ उपरे आरोहण करी महाप्रभु तांकर अपूर्व जो नयनर ज्योति रेखा समस्तंक उपरे तांकर कृपा बारी वर्षण करूछन्ति। एवं ई गोटे तत्व ये होती ब्रह्म, गोटे पटे ब्रह्म गोटे पटे माया गोटे पटे जीव, जीव आगे रही जाती माया जमी लक्षण लक्षण।